तुम दिल थे मगर अब दर्द बन चुके हो। मुकम्मल कहाँ हुई जिंदगी किसी की, आदमी कुछ खोता ही रहा कुछ पाने के लिए। कुछ तो बात होगी तुझमें, जो कभी नहीं रोया उसे रुलाया है तूने। अनजान से जान होने तक का सफर ही प्यारा होता है। बहुत अजीब होता है कमबख्त इश्क का खेल। कोई एक भी थक जाए तो दोनों हार जाते हैं। प्यार वो नहीं जो कोई कर रहा है, प्यार वो है जो कोई निभा रहा है।